ये क्या हुआ? ये क्या हुआ? लेकिन हमारा ट्रैक्टर तो अभी कीचड़ में फंस चुका है। कीचड़ में क्या, खेत में फंस चुका है लगता है। थोड़ी लिपट करनी पड़ेगी। ये खेत है क्या है, मेरे समझ में नहीं आता। ये क्या हो रहा है अपने साथ? इतना बुरा। अभी तो सही चल रहा है, लेकिन आगे पता नहीं क्या होगा। इसका खेत है क्या है, कीचड़ से भरा हुआ है पूरा। लेकिन ये क्या हुआ? इसका खेत तो बहुत बुरा है। अच्छा वो बड़ा खेत, वो भाई कितना बड़ा खेत। अरे वो तालाब है। चले क्या उसमें अपन? नहीं रे नहीं, चल लेना यार। क्यों, क्या काम है? अरे मेरे को कोई बोला था कि तालाब में जाके आना था। क्यों, क्या काम है? क्या पता। गाड़ी हो या ट्रैक्टर बना के रखी रे लेसी का तो टूट। ये क्या हुआ? इसके खेत में तो बहुत गहरा खड्डा है। ये क्या हुआ? ट्रैक्टर इसमें गिर चुका है। होता है। ये क्या हुआ? खल्ली में से जाना इधर। खल्ली में से